रेस्पिरासिर्प गाढ़े बलगम, खांसी, सर्दी, ब्रोंकाइटिस, श्वासनली और फेफड़ों में जमे बलगम को पतला करके बाहर करता है। लाभ, दुष्प्रभाव, खुराक। यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन लें। शुक्रिया। सिर्प में उपयोग सामग्री, सॉल्ट कंपोजिशन। साल्बुटामॉल 1 मिग्रा, जोड़ एम्ब्रोक्सोल 15 मिग्रा, जोड़ गुआइफेनेसिन 50 मिग्रा। सिर्प में उपयोग सॉल्ट का उपयोग 1 एम्ब्रोक्सोल एचकल 50 मिलीग्राम। ये गाढ़े बलगम को तरल और ढीला बना देता है जो खांसी के माध्यम से आसानी से बाहर निकल जाता है। साल्बुटामॉल 1 mg एक एड्रेनर्जिक रिसेप्टर 32 एगोनिस्ट है। ये फेफड़ों में छोटे छोटे वायुमार्गों की दीवारों में मांसपेशियों को शिथिल करने का काम करता है, जिससे वायुमार्गों को खोलने में मदद मिलती है और सांस लेना ज्यादा आसान हो जाता है। 3 गुआइफेनेसिन 50 मिलीग्राम। यह वायुमार्गों में म्यूकस को पतला करता है ताकि उसे खांसकर बाहर निकालने में ज्यादा आसानी हो और वायुमार्ग साफ हो जाए। रेस्पिरासिर्प के उपयोग। लाभ 1 बलगम वाली खांसी, 2 सीने में जकड़न, 3 सांस फूलने में, 4 बलगम को बाहर निकालने में, 5 गाढ़े बलगम को पतला करना। रेस्पिरासिर्प के उपयोग। लाभ 6 बार बार छींक आना, 7 नाक से पानी बहना, 8 नाक में खुजली, 9 गले में खराश, 10 आंखों से पानी निकलना, पुरानी ब्रोंकोपल्मोनरी, 12 ब्रोंकाइटिस, 13 अस्थमा, 14 GHT, 15 क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव। बलगम के साथ खांसी के इलाज के लिए रेस्पिरा एक्सपेक्टोरेंट तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है। यह नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। ये बहती नाक, छींक, खुजली और आंखों से पानी आने समस्या से भी राहत देता है। रेस्पिरासिर्प के दुष्प्रभाव, नुकसान, साइड इफेक्ट। 1 मिचली आना, 2 उल्टी, 3 डायरिया, दस्त, 4 पेट में दर्द, 5 पेट खराब होना, 6 एलर्जिक रिएक्शन। रेस्पिरासिर्प के उपयोग विधि, डोज, मात्रा। 5 से 12 वर्ष तक का 5 मिलीलीटर 2 से 3 बार। 12 से 18 वर्ष तक 7.5 मिलीलीटर 2 से 3 बार। 18 से 55 वर्ष तक 10 मिलीलीटर 2 से 3 बार। बुजुर्ग को 10 मिलीलीटर 2 से 3 बार। देखने के लिए धन्यवाद।